जी जो है फौज में है। एक मुठभेड़ के दौरान सर के पैर में चोट लग गई थी। बम की विस्फोट की वजह से सर का पैर खराब हो गया। यहाँ पर हम जो देख रहे थे इनके बहुत बड़ी क्रीज थी जिसके निशान अभी भी है, पर अब वो गर्दन सीधी हो गई तो हमें वो क्रीज भी नहीं दिखती। आपने एक बात कही थी इस दौरान के जो आपने हमारे वीडियोस में देखा वही यहाँ पर मिलता है। जो यूट्यूब में मैंने देखा वही रिजल्ट यहाँ है।